इस साइकिल कुछ इस तरीके से रखी हुई होती है, ये कंप्लीटली पैक्ड होती है। आपको इसे इसके बॉक्स से निकालना होगा, इसकी रैपिंग को रिमूव करना होगा, इस साइकिल को असेंबल करना होगा। सबसे पहले हम इसकी रैपिंग को रिमूव करेंगे, इसके हैंडल बार को फिक्स करेंगे, इसके व्हील को इंस्टॉल करेंगे एंड इसके पेडल्स को लगाएंगे एंड इसके सैडल को भी लगा लेंगे। इस साइकिल के साथ ना आपको कुछ एक्सेसरीज फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं, जैसे कि मड गार्ड्स फ्रंट एंड रेयर साइड में, रिफ्लेक्टर्स आपके व्हील्स के ऊपर एंड साइकिल के हैंडल बार एंड सीट पोस्ट पे आपको एक बॉटल होल्डर एंड एक बॉटल भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है, एक साइड स्टैंड